আমরা এবার আমাদের মাওলানা জাজি আনসারি সাহেবকে দাওয়াত দেতা হুম কে আপকো আমার সামনে আয়ে আর আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি ওয়াহদাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা মান লা নাবিয়্যা বা'দাহ আম্মা বা'দ। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ওয়ালা তাহিনু ওয়ালা তাহজানু ওয়া আনতুমুল আ'লাউনা ইন কুনতুম মুমিনিন। খামোশ মিজাজি তুমে জিনে নেই দেগি, খামোশ মিজাজি তুমে জিনে নেই দেগি, ইস দৌর মে জিনা হ্যায় তো কোহরাম মচা দে। স্টেজ পর ও মঞ্চ পর বৈঠে হুয়ে হামারে নিহায়েত হি মুআজ্জাজ और सम्मानित अहबाब, मित्र, दोस्त, कौमो मिल्लत के रहबरान और ज़िम्मेदारान और हज़ारों और लाखों की तादाद में पहुंचने वाली NRC और CAA के ख़िलाफ़ जमा होने वाले इस्लाम के और সচ্চে মজহব ইসলামকে পক্কে গয়ুরু, বহুত সি বাতে আপনি সুন লি হ্যাঁ। আর সবকা মকসদ ইয়ে হ্যায় কি CAA কে খিলাফ আপনা বিরোধ দর্জ করায়া যায়। এক বাত ইয়াদ রাখিয়েগা, ইয়ে লড়াই জো হাম আর আপ লড় রহে হ্যায় আর জিসকে লিয়ে ইয়াহাঁ জমা হুয়ে হ্যায়, আপ ইয়ে সোচ কর মত বৈঠ যাইয়েগা কি আব ইয়ে লড়াই বহুত জলদি খতম হয়ে যায়গি। ইয়ে লড়াই খতম হোনে ওয়ালি নাই হ্যায়, আগরচে ইয়ে কাহা যা রাহা হ্যায় কি ইসসে কিসি মুসলমান কো ডরনে কি জরুরত নাই হ্যায়, কিসি মুসলমান কো ঘবরানে কি জরুরত নাই হ্যায়। তিন স্টেপ দেখ কর ইস দেশ কে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী নে হামারি বুজদিলি আর হামারি সুস্তি কা আন্দাজা লগা লিয়া হ্যায়। আপনি পত্থর ফেঁকনে বালে আদমি কো দেখা হোগা, সড়ক পর আগে এক কুত্তা ইয়া বিল্লি হো উসকো পত্থর সে মারো কুত্তা ভাগ যাতা হ্যায়। বিল্লি কো পত্থর মারা বিল্লি ভাগ যাতি হ্যায়। আর ইহি তিন স্টেপ, ট্রিপল তালাক কা বিল লাকর মোদি নে এক পত্থর ফেঁকা, উসনে হামে বিখরা হুয়া সমঝা, উসনে ফির দূসরা পত্থর ফেঁকা। দূসরা পত্থর ক্যা থা আপকো আচ্ছি তরিকে সে মালুম হ্যায়, ট্রিপল তালাক কে বাদ এক অর বিল আর কিসি না কিসি তরিকে সে সুপ্রিম কোর্ট কে জজো কো আপনে আন্ডার মে লে কর আর প্রেশার বনা কর বাবরি মসজিদ কা ফয়সলা আপনে হক মে লে লিয়া। উসনে দূসরা পত্থর ফেঁক কর হামারি বুজদিলি আর সুস্তি কা সহারা লিয়া। ফির উসনে এক অর পত্থর ফেঁকা ইয়ে দেখনে কে লিয়ে কি মুসলমান কিস হদ তক পস্ত হ্যায়। কশ্মীর সে ধারা 370 কো হটায়া আর উস পর ভি উসনে হামারে সব্র কা ইমতিহান লিয়া, লেকিন ইস মর্তবা বেচারা ধোকা খা গিয়া, ক্যোঁকি উসনে ইয়ে পত্থর কিসি কুত্তে আর বিল্লি পর নাহি, উসনে ইয়ে পত্থর মধু মক্খি কে ছত্তে পর ফেঁকা হ্যায়। উসকো আন্দাজা হ্যায় পত্থর ফেঁকনে ওয়ালা ভি ওহি মারনে ওয়ালা ভি ওহি, লেকিন মধুমক্খিয়াঁ ওয়ো নাহি হ্যায় জো পত্থর ফেঁকনে ওয়ালে কো ছোড় দেয়। ইয়ে সারি মধুমক্খিয়াঁ আপনে ছত্তে সে টুট কর মোদি জি তুমে এসা নোচেঙ্গি এসা খায়েঙ্গি কি ইয়া তো তুমে ইয়ে কুরসি ছোড়না পড়েগি ইয়া তুমে CAA কা বিল ওয়াপস লেনা পড়েগা। ইস মর্তবা তুমনে
मधुमक्खी के छत्ते पर अपना पत्थर फेंका है। पत्थर अल्लाह का हर काम हिकमत से भरा हुआ होता है। बहुत से मौलाना लोग यहाँ पर अपनी अपनी बात कह रहे थे, लेकिन मैं इसको उल्टे तरीके से सोचता हूँ। मोदी जी ये थोड़ा सा जो बिल लाए हैं जो सीए के खिलाफ, ये तो मुझे मालूम है कि इनके बाप दादा परदादा सब आ जाएं, भारत से तो हमें कोई निकाल नहीं पाएगा। ये तो फैक्ट है, ये सच्चाई है। हम इतनी आसानी से निकलने वाले नहीं हैं, ना हमें कोई इतनी आसानी से निकाल सकता है। लेकिन हम इसको थोड़ा सा, हो सकता है कि मेरा विचार आप लोगों से अलग हो, मैं ये सोचता हूँ कि ये बहुत अच्छा एक इन्होंने जो ये इस्तेमाल किया है सीए का बिल लाकर, एक तरीके से इसमें भी अल्लाह की कोई हिकमत है। हम मौलाना लोग सारे उलमा को और सारे फिरकों में बटे हुए लोगों को एक प्लेटफार्म पर लाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन हम लोग, तेरे पीछे मेरी नमाज नहीं, मेरे पीछे तेरी नमाज नहीं, तेरा जनाजा फलाने पढ़ लिया निकाह टूट गया, हम लोग इसी में लगे हुए थे। मोदी जी ये आपका बहुत बड़ा एहसान है हम मुसलमानों पर, बहुत बड़ी कृपा है आपकी कि आपने हम तमाम मुसलमानों की यूनिटी को जगा दिया है और एक प्लेटफार्म पे कायम कर दिया है। एक प्लेटफार्म पर आप हमको ले आए हो। अब जब हम एक प्लेटफार्म पे आ ही गए हैं, तो अब हम सो रहे थे जब तक, तब तक सपना देख रहे थे। अब हम सपना नहीं, अब इस सीएए को हकीकत में हटा कर दम लेंगे, इसको हटा कर हम सांस लेंगे, और उस वक्त तक हम अपने आप को चैन और नींद की सांस हम नहीं सोएंगे जब तक कि आप यह ऐलान न करें या सुप्रीम कोर्ट इस बिल पर स्टे न लगाए। हम उस वक्त तक, अब तो हमारी औरतें भी जाग चुकी हैं, हमारी महिलाएं भी जाग चुकी हैं, और जब महिलाएं किसी कौम की जाग जाएं तो याद रखना बड़े बड़े हुकूमतों को तारे दिन में नजर आने लगते हैं। शाहीन बाग की औरतें, लखनऊ की औरतें, और योगी जी सोशल मीडिया के जरिए मौलवी जर्जीस की आवाज तुम्हारे कानों में जा रही है, सुनो। बंगाल की पुलिस से सीखो, बंगाल के प्रशासन से सीखो किस तरीके से शांतिपूर्वक धरना किया जा सकता है, किस तरीके से प्रोटेस्ट संविधान के आयरन आइन में और दायरे में रहकर अमन और शांतिपूर्वक प्रोटेस्ट किया जा सकता है। योगी की पुलिस, बंगाल की पुलिस से सबक सीखो, सबक महाराष्ट्र की पुलिस से सबक सीखो, यह तुम्हारे लिए सबक सीखने का मौका है, सबक सीखो। हम इटावा में भी धरना दिए, औरतों को निकाला, लेकिन इटावा की औरतों पर लाठी चार्ज किया गया। मौलवी जर्जीस किशनगंज की धरती पर कांग्रेस के नेतृत्व में तौसीफ आलम की जेरे निगरानी होने वाले उस जुलूस में भी शरीक था, लेकिन किसी का इंडिया टीवी और जी न्यूज पर और सुदर्शन चैनल पर नहीं दिखाया। सबसे ज्यादा उसने मुझे नंगा करने की कोशिश की। मीडिया वालों, मुझे तुम्हारी हकीकत मालूम है, तुम किसकी गोद में पल रहे हो यह भी मालूम है, तुम्हारी हैसियत क्या है यह भी तुम्हें मालूम है। मैं ये भी जानता हूं कि तुम पैसों के चक्कर में अपनी माँ बहन और बेटियों की इज्जतों अस्मत को भी तार तार कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारे ऊपर किसका हाथ है मैं अच्छी तरीके से जानता हूं। अर्थव्यवस्था और इधर उधर की बातें तुम उस पर डिबेट नहीं कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारा चैनल बंद कर दिया जाएगा, यह तुम्हें भी मालूम है, यह तुम्हें भी मालूम है। मेरे भाइयों, एक बात और कह देना चाहता हूं आपसे, मोदी जी इंडिया गेट पे चले जाइए, और 26 जनवरी को मौका लगे आज और मेरी आवाज YouTube के जरिए और सोशल मीडिया तक पहुंच जाए के जरिए जाए, तो इंडिया गेट पर जाते वक्त लिस्ट देख लीजिएगा, लिस्ट। इंडिया गेट पर आपको मालूम है इस देश की आजादी के लिए, इस देश के संविधान को बचाने के लिए, इस देश को हिंदुस्तान को अंग्रेजों से आजाद कराने के लिए 95,300 लोगों ने अपनी जान का जो नजराना पेश किया था, उनके नाम इंडिया गेट पर आज भी लिखे हुए हैं। इंडिया गेट पर आज भी उन 95,300 लोगों में 61,395 सिर्फ मुसलमानों के नाम है, 61,395 सिर्फ मुसलमानों के नाम, 95,000 टोटल, उनमें मुसलमान कितने, 61,000
आज हमसे पूछते हो तुम नागरिकता दिखाओ, नागरिकता अडवाणी दिखाए, लाल कृष्ण अडवाणी दिखाए तुम कहां से आए हो, नागरिकता अमित शाह दिखाए कि तुम कहां से आए हो, नागरिकता मोदी जी आप दिखाओ कि आप कहां से आए हो। इस देश को आजाद कराने में हमने सबसे ज्यादा कुर्बानी दी है। पिछले 14,480, मैंने पूरा एक नोट किया है, पिछले 14,480 लोगों ने, दलित 10,777 लोगों ने, स्वर्ण 598 लोगों ने, सिख 8,050 लोगों ने, इन सिखों ने कुर्बानी दी। मोदी जिनके संरक्षण में तुम बैठे हो, आरएसएस जनसंघी, इनका भी नाम देख लो, 0/0, एक ने भी इस देश की आजादी में हिस्सा नहीं लिया। आज तुम तय करोगे कि भारत में किसको रहना है, भारत में किसको रहना है। तुम्हारा ये कानून मौलवी जर्जीज के पैरों की ठोकर में नहीं मानता, जाओ। और आज तुमसे एक वादा लेता हूं, मैं अपनी बात को खत्म करने जा रहा हूं, सबको बोलना है, आज तुमसे एक वादा लेता हूं, मोदी जी तुमने इस जंग को शुरू कर दिया है, तुमने इस जंग को शुरू कर दिया है, खत्म हम करेंगे। शुरू तुमने किया है, खत्म हम करेंगे। तुमने जो लड़ाई का ऐलान किया है, हमें तुम्हारा युद्ध कबूल है, हमें तुम्हारा तुम्हारी तरफ से राइज की हुई जंग कबूल है। मुझे मालूम है कि तुम्हारे पास प्रशासन की ताकत, मुझे मालूम है हमारी बेबसी, मुझे मालूम है हमारी कमजोरी, मुझे मालूम है हमारी हीन भावता, हमें मालूम है हमारी ताकत क्या है। तुम बहुत बड़ी ताकत में हो, पुलिस तुम्हारे साथ, प्रशासन तुम्हारे साथ, आर्मी तुम्हारे साथ, फौज तुम्हारे साथ, यहां तक के सुप्रीम कोर्ट के प्रेशर में काम करने वाले जज भी तुम्हारे साथ, सब कुछ तुम्हारे साथ। हमारे साथ क्या है, इस देश का प्यार, इस देश की मोहब्बत, हिंदुस्तान का प्यार, हिंदुस्तान की मोहब्बत। हम बर्दाश्त कर गए 370 हटी, कुछ नहीं बोला, हम बर्दाश्त कर गए 3 तलाक तुमने पास करा लिया, क्योंकि हम इस देश में अमन और शांति को बहाल रखना चाहते थे। हम बर्दाश्त कर गए कि बाबरी मस्जिद का फैसला प्रेशर में तुमने अपने पक्ष में करा लिया, लेकिन अब तुमने हमें भारत का मानने से इनकार कर दिया है, भारत को का नागरिक कबूल करने से मना कर दिया है। इसलिए अब आखिरी बात कहता हूं मैं आपसे, मोदी जी अब हम उठ गए हैं, अब इस युद्ध में या तो पूरी तरीके से हम जीतेंगे या पूरी तरीके से हम हारेंगे। मोदी जी अब ऐलान सुन लो, हम इस बंगाल की धरती पर एक ऐलान करके जाते हैं, अब इस जंग के अंदर या तो तुम्हारी जीत होगी या हमारी जीत होगी, इस जंग में हम या तो पूरी तरीके से जीतेंगे या पूरी तरीके से हारेंगे। जीते तो वतन मुबारक, हारे तो कफन मुबारक, हारे तो कफन मुबारक। जीते तो वतन मुबारक, हारे तो कफन मुबारक। किसी भी सूरत में भारत नहीं छोड़ेंगे, रहेंगे इसी में, इसी मिट्टी में, और यहीं पर दफन हो जाना गवारा कर लेंगे। हमारी बॉडी को भारत की मिट्टी मिल जाए यही काफी है। हम दिन भर में 5 मरतबा नमाज पढ़कर इस देश की धरती को चूमते हैं, 5 मरतबा। हमें इस देश की धरती का गद्दार न कहा जाए, इससे तुमसे ज्यादा हक हमारा है, तुमसे ज्यादा हकदार हम इस मुल्क में रहने के हैं। यही चंद शब्दों के बाद आपसे रुख्सत होते हैं, यही आए तो पैमान लेकर उठिएगा कि जीते तो वतन मुबारक, हारे तो कफन मुबारक। जय हिंद, जय भारत, हिंदुस्तान जिंदाबाद, डॉक्टर अंबेडकर का संविधान जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद, संविधान जिंदाबाद, अंबेडकर जिंदाबाद। सारी सेकुलर पार्टियों और विपक्षी दलों का मोस्ट वेलकम, स्वागत, जिन्होंने हमारे इसमें हिस्सा लिया है और अब सब हमारे साथ आ चुके हैं। सारी विपक्षी पार्टी, गए दिन के तन्हा था मैं अंजुमन में, गए दिन के तन्हा था मैं अंजुमन में, अब यहाँ मेरे चाहने वाले और भी हैं। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह।